and sleep apnea in children. नमस्ते आज आम छोट पिला स्नोरिंग एवं स्लीप एपनिया डिजीज विषय डिस्कस करिबा। छोट पिला माने नॉर्मली ऑब्लिगेट नाजल ब्रीदर होता से केवल नाकपटू ही ब्रीथ करती किंतु कौन सी कारण जदि से नाकरे कि ओरल एयरवे रे किछि मांस पड़ी थाए ताहले से ब्रीथिंग डिफिकल्टी होता है से स्नोर करती एवं बेले बेले स्लीप डिस्टर्बेंस हुए जहाँ को आम स्लीप एपनिया कही था। यही स्लीप एपनिया दुईटी मेन रीजन थाए। फर्स्ट रीजन होची एडेनोटॉन्सिलर हाइपरट्रोफी जो कि टॉन्सिल एवं टॉन्सिल भली आउ एक एडेनोइड ग्लैंड जहाँ कि नाकर पछपटे लोकेटेड थाए ताहा स्वेलिंग हो जाए एलर्जी किंबा इन्फेक्शन जो एवं एयरवे को नैरो कर दिए। सेकेंड कॉज ओबेसिटी जो कि छुआर ओवरऑल वेट अधिक थाए एवं ओरोफेरिंजियल एवं नाजोफेरिंजियल एयरवे काफी नारो थाए। यही डिजीज रे नॉर्मली छोट पिलाटी बहुत स्नोर करे राति रे प्रॉपर्ली सोई पारे नाही बारंबार कड़ले उठी थाए उठी बसे सकाळु फ्रेश फील करे नाही एवं स्कूल रे तार परफॉर्मेंस काफी खराब हो जाए। तापरे छुआर फेशियल डिफॉर्मिटी हो जाए डेंचर खराब हो जाए माउथ ओरल हाइजीन बहुत खराब हो जाए एवं सीवियर स्टेज रे तार कान मध्ये डैमेज हुए छुआर हियरिंग लॉस होता है। यही सिचुएशन को आम बहुत ही सिंपल वे ट्रीट करता। ऑलमोस्ट 90-95% पिला मानकु आमे नाजल स्प्रे एवं एंटी एलर्जिक मेडिकेशंस द्वारा ट्रीट करिथाउ। किछि पिला मानकु लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन दरकार पड़ता है वेट रिडक्शन एक्सरसाइज डाइटरी मॉडिफिकेशन करबा में पड़ता है। 5-10% पिला मानकु हमकु कोबलेशन बा ब्लडलेस एडेनोटॉन्सिलेक्टोमी सर्जरी करबा को पड़ता है जेंथरे कि आमे कोबलेशन टेक्नोलॉजी द्वारा ब्लडलेस टेक्नोलॉजी द्वारा से नाजल और ओरल एयरवे रु आमे टॉन्सिल और एडेनोइड को रिमूव कर पारथाउ एवं छुआ संपूर्ण रूप से सुस्थ हो जाए एवं ब्रीदिंग पैटर्न तार नॉर्मल हो पाए। जदि कौन सी पिला स्नोरिंग किंबा स्लीप एपनिया डिजीज रे अफेक्टेड अछि ताको तुरंत डायग्नोसिस एवं ट्रीटमेंट करंत।